वाइज आज हम आपको दिखाएंगे कैसे ड्रिल चक से रिमूव करी जाती है बिट और कैसे फिक्स करी जाती है। आप देखेंगे इसको हम ऐसे लगा देंगे, और इसके बाद हम इसको राइट हैंड की ओर इसको घुमाएंगे और जिससे ये बिट कस जाएगी। यदि हमें इसको रिमूव करना हो तो हम इसको लेफ़्ट हैंड की ओर घुमाएंगे, एंटी क्लॉकवाइज ये निकल जाएगी। यदि आपके पास कुछ की नहीं है तो आप इसको ऐसे करके भी टाइट कर सकते हैं। यदि आपके पास की नहीं है तो ऐसे करके आप टाइट कर सकते हैं।